तो यार मैंने किया सोल्डरिंग और सोल्डरिंग आयरन को ऐसे ही रख दिया, लेकिन ये डेंजर हो सकता है। इसके लिए हम बनाएंगे एक सोल्डरिंग आयरन स्टैंड। तो कोई सा भी स्ट्रॉन्ग वायर ले लेना है और इसको पाइप की हेल्प से गोल गोल मोड़ लेना है, कुछ इस तरह। अब इस वाले वायर को थोड़ा सा मोड़ लेना है ताकि स्क्रू लगा सके हम। तो मैंने ले लिया ये पीवीसी पाइप और मैं इसमें घुमे हुए वायर को फिक्स करूँगा स्क्रू की हेल्प से। फाइनली ये बनके तैयार हो चुका है, तो अब मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।